अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं होम्योपैथिक डॉक्टर मोहम्मद तारक और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको जिस मेडिसिन के बारे में बताने जा रहा हूं वो है रेक्स नंबर 8। रेक्स का 8 नंबर ये खांसी का कम्बिनेशन है। ये जो अपना रेक्स नंबर 8 है, इसमें हर किस्म की खुश्क खांसी, बलगमी खांसी, नाक, हलक, फेफड़ों और नखरे की सोजिश, ब्रोंकाइटिस, काली खांसी, ख्वाह किसी भी वजह से हो, दमा, सेल देख के मरीज़ों में खांसी के हमले और फेफड़ों से बलगम के साथ खून आना, मौसमी खांसी जिससे आँखों व नाक से पानी का बहना, पसलियों में दर्द होना, डस्ट एलर्जी के लिए बहुत ही कामयाब दवा है और सिगरेट पीने वाले लोगों की खांसी के लिए भी अच्छी दवाई है। ये एक होम्योपैथिक मेडिसिन है और बहुत अच्छे रिज़ल्ट की हामिल है। आपको ये मेडिसिन अच्छे होम्योपैथिक स्टोर से मिल सकती है। अगर आपको ये मार्केट से दस्तयाब ना हो तो आप हमारे इस नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। ये एक होम्योपैथिक प्रोडक्ट है और आप इसको बिला खौफ व ख़तर इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं हूँ होम्योपैथिक डॉक्टर मोहम्मद तारक।